लोंडे भाई फॉर्म में आ चुके हैं। कैमरा देख के लोंडे आएंगे अभी कंटेंट देने हमें। ओह गाइस अनएक्सपेक्टेड। हेलो एवरीवन, वेलकम टू यूट्यूब चैनल। आई होप ऑल वेल। सो गाइस आई एम बैक विद अनदर वीडियो। सो गाइस आ चुका हूँ मैं फिर से एक नई वीडियो के साथ। सो गाइस पहले तो ना मैं जो आपको व्यू चेक करवाता हूँ। तो भाई ये देखो पहाड़ों का व्यू जो वो कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। और अभी इस रोड पे गाइस मैं जो वो राइड करने वाला हूँ अपनी NS 200 को। तो गाइस आज की वीडियो ना थोड़ी सी डिफरेंट होने वाली है। आज की वीडियो में ना मैं जो वो कुछ भी नहीं बोलने वाला हूँ। आज की वीडियो में गाइस आप ना रोड पे फील करने वाला हूँ कि आप ही जो वो इस बाइक को राइड कर रहे हो। बस बाइक की आवाज़ आएगी और हवाओं की आवाज़ आएगी। तो गाइस काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है आज की वीडियो में ना। तो फटाफट से जो वो GoPro माउंट करते हैं हेलमेट पे और फिर करते हैं आज का मोटो व्लॉग स्टार्ट। सो गाइस मिलते हैं आपको सीधे मोटो व्लॉगिंग सेटअप पे। सो गाइस अभी आप जो वो यार GoPro में भी पहाड़ों को देख लो यार, कितने ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं। तो गाइस अभी ना हम करते हैं अपनी राइड को स्टार्ट। तो अभी किल स्विच ऑन करते हैं। और भाई आज की राइड ना थोड़ी सी जो वो डिफरेंट होने वाली है, जैसा कि मैंने आपको अभी भी बताया। तो गाइस आज की वीडियो में ना मैं जो वो कुछ भी नहीं बोलने वाला हूँ। आज जो वो भाई रोड, ओहो ये क्या हो गया भाई तो आज ना गाइस मैं जो वो कुछ भी नहीं बोलूँगा वीडियो में। आज आपको बस ब्रूज़र की आवाज़ आएगी हमारी, और इन हवाओं की आवाज़ आएगी, और ये जो ट्रैफिक आ रहा है इसकी आवाज़ आएगी। और गाइस आपको ऐसे लगेगा कि बस आप ही जो वो इस बाइक को राइड कर रहे हो, क्योंकि मैं तो कुछ भी नहीं बोलने वाला हूँ अभी। ठीक है, आज जो वो गाइस फुल तरीके के साथ जो वो मैं आपको फील करवाने वाला हूँ। सो 1 2 3 और अभी मेरी कोई आवाज़ नहीं आएगी। ठीक है, सो करते गाइस राइड को स्टार्ट। बेवकूफ ओहो भाई ग्लव्स डालना मैं जो वो भूल गया हूँ। और भाई हाथों की हालत जो वो चेक करो यार पहाड़ देखो यार कितने ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं। Wow, bender. What a machine. तो गाइस एक बात आ रही थी मेरे मन में, मैंने सोचा कि शेयर कर देता हूँ आपके साथ। तो जब मैं भी ऐसे राइड करता हूँ ना, जब मैं मोटो व्लॉगिंग नहीं करता हूँ, ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है कि मैं तब जो वो चुप होता होऊंगा। ठीक है, तो भाई ऐसे ही मज़ा आता है मेरे को भी यार, जैसे आपको आ रहा है अभी। ठीक है, अल्ले लद्दाख।
फॉर्म में आ चुके हैं। कैमरा देख के लौंडे आएंगे अभी कंटेंट देने हमें, बट हम ऐसा कंटेंट शूट नहीं करते यार। अगर ये ज़्यादा दौड़ेंगे ना तो भाई मैं धीरे हो जाऊंगा फिर, क्योंकि रेस नहीं लगाता रे मैं। ओह मैन, क्या लग रहा है यार पहाड़, वाओ बढ़िया। बुलेट, भाई आगे ठुल्ले ठल्ले भी होते हैं यहाँ, ठुल्ले ना मिल जाए बाकी तो कोई सीन नहीं है भाई। Wow, what a lean, what a lean. Crazy, crazy man, crazy. तो अभी स्मार्ट सिटी में एंटर करने वाले हैं। सो गाइस धर्मशाला पहुंच चुके हैं। तो यहाँ पे स्पीड कैमरास भी लगे हुए हैं, तो थोड़ा सा धीरे चलते हैं। और यहाँ पे एक लोकेशन आएगी, वहाँ पे जाके हम अपनी वीडियो को जो वो एंड कर देंगे। और भाई ये देखो शहीद मार्ग, तो यहाँ पे आप घूम भी सकते हो अगर धर्मशाला आओगे तो। और यहाँ पे कैमरास लगे हुए हैं, तो गाइस यहाँ पे चलता हूँ ना मैं, और फिर वीडियो को एंड करता हूँ यार। Oh guys, unexpected. भाई यहाँ पे तो रोड की वाट लगी हुई है यार एक साइड की। तो यहाँ पे एक लोकेशन आती है यार, नीचे साइड आएगी। हाँ मेरे को बड़ी सही सी लगती है यार वो लोकेशन, ऐसे पीसफुल सी शांति भरी लोकेशन है ये देखो, वाह। तो यहाँ पे लगाता हूँ गाइस अपनी बाइक को ना, और वीडियो को एंड करता हूँ, ठीक है। सो ठीक है गाइस, तो यही थी आज की वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को करना लाइक और चैनल को करना सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ करना शेयर। बाकी गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय बाय, टेक केयर। इट्स अभी हिली रेड साइनिंग ऑफ, पीस आउट गाइस। और हम चाहते रहो अपनी लाइफ में, और आपकी जो ड्रीम बाइक है वो आपको जल्दी मिल जाए, और आप भी बस मचा दो लाइफ में। सो मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में, बाय, टेक केयर, हैव अ गुड डे। और गाइज 2024 की जो वो ये लास्ट वीडियो है, अब जो नेक्स्ट वीडियो होगी वो आएगी 2025 में। तो भाई हैप्पी न्यू ईयर सभी को एडवांस में। सो मिलते हैं गाइज 2025 में, बाय, टेक केयर, हैव अ गुड डे।